कोर्टाच्या हायकोर्टाच्या निर्देशानुसार महापालिकेने ब्याण्णव वर्ष जुन्या असलेल्या कबूरतर खाण्यावर कारवाई केल्या असून गेल्या दोन दिवस गेल्या अनेक दोन तीन दिवसापासून या कबूरतारखाण्यावर अ महापालिकेने एक ताडपत्रे आतरली होती पण आज अनेक प्राणीप्रेमींच्या पक्षी पक्षीप्रेमींच्या आणि जैन समाजाच्या भावना दुखावल्या दुखवल्या असून आज सकाळी या कबूतरखान्यावर अनेक महिलांनी जैन समाजाच्या नागरिकांनी येऊन या कबुतर खाण्यावरची ताडपत्री काढण्याचा प्रयत्न केला एक मोठा ठिया आंदोलन या ठिकाणी झालं पण या ठिकाणी आपण असलेल्या प्राणीप्रेमी पक्षीप्रेमी किंवा जैन समाजातल्या लोकांना विचार त्यांच्या भावना नेमक्या का आहेत क्या लागतं ये निकाल कबूतरखाना मेरा बा, बापा ने बनाया है मेरे पिताजी के ने बनाया है के टाइम में बनाया है मेरा नाम निरुपा वोरा है मेरे फादर का नाम कांची रतन सिंह हो रहा है मेरे पास सामने दुकान थी प्रवीण तो मेरा बड़े पिताजी का बड़े भाई ने कबूतर बनाया है कोर्ट और महापाल कोर्ट और कुछ एक्सपर्ट ये बोल रहे कि ये कबूतर खाना इंसान के जान के लिए कबूतर वो जान जान लिए रतन सिंह जिसने बनाया है मेरा बापा ने उसका नाम है वल्लम जी रतन सिंह वोरा और मेरा पिताजी का नाम है कांजी रतन सिंह दोनों तो जन साथ में ही रहते थे अच्छा पर ये कबूतर वगैरह ये इंसान की जान के लिए खतरा होता है ऐसा बोल रहे इसके इस पर क्या कहेंगे आप हाँ कबूतर जो है ये इंसान के जान के लिए खतरा होता है फंगल इन्फेक्शन रखते कुछ इंसान के होता जान अभी इसी साल ऐसी कुछ खतरा नहीं हुआ अभी एक किसी ने बात बनाई है खतरा हुआ है बाकी कुछ खतरा नहीं है सबका बराबर ही है तमकू खाते जो खतरा होता है एक कबूतर से कुछ खतरा नहीं होता सिगरेट पीने से तंबाकू खाने से का खतरा होता है कबूतर से कुछ खतरा नहीं होता वो अपनी डूबा देते हैं सिगरेट सिगरेट खाण्यापासून धोका असतो सिगरेट पिण्यापासून धोका असतो तंबाकू खाण्यापासून मानसाच्या शरीराला धोका असतो पण कबुतरापासून काही धोका नसतो असं काय म्हणनाय आजजींचं सर तुम्हाला आपको क्या लगता है आपको क्या लगता है सर मैं ये पेडी का हूं अभी आजकल नया हूं मैं जो 40 इयर्स का मैं खुद हूँ मुझे पता नहीं लेकिन कबूतर की सेवा में काफी समय से कर रहा हूँ और ये करना जरूरी है हर भारतीय को करना जरूरी है इनकी वजह से अपना दाना पानी चल रहा है अगर इन्हें ही अपन बंद करेंगे तो मतलब क्या हुआ मेरा यही कहना है और इससे कोई रोक चारा या कोई नहीं होता एक प्रेम बैठ गया है आप कुछ भी तंबाकू खाओ या कुछ भी खाओ तभी आपको फालतू फालतू चीजें खाते है तभी तकलीफ होती है बाकी कबूतर सेवा करना और जानवर की सेवा करना या मानव सेवा मैं तो बोलू प्रेम से करो तभी मुंबई टिकी है अगर ये बंद करोगे तो रोग और बढ़ेगा इसकी वजह से नहीं और चीज की वजह से बढ़ेगा मेरा ये कहना है, है। महाराष्ट्र के, के उन्होंने भी इस इस पर बात की कि बोलत नहीं मी सर्व जैन है, है मराठी बोलता है हिंदी पोलता है गुजराती पोलता है तकलीफ नहीं हो सगढ़ जेपन है जनवर सात बाकी माणूस की असेल तर आम्ही साठी पण आम्ही करतोय जैन केव्हा मच्छर नाही मारत गुजराती केव्हा मच्छर नाही मारत कोणी मासाहारी नाही सध्या साकारी राहत जेवढी ज्याची जसं पण हे कबूतर साठी एवढा करा रिक्वेस्ट करतोय बाकी काय प्रॉब्लेम नाही या ठिकाणी आणखीन काही लोक आणखीन काही लोक आहेत त्यांना आपण विचारू की त्यांना काय वाटतं हे कबुतरखाना एक मुंबईची एक ओळख होती दादर परिसराची ओळख गेले ब्याण्णव वर्षापासून या ठिकाणी हा कबुतरखाना आहे तो काढला पाहिजे सबसे पहले तो मैं मीडिया के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि जैन धर्म का मूल मंत्र है अहिंसा परमो धर्म जियो और जीने दो जिस भगवान महावीर ने करुणा और दया पर चलकर अहिंसा का मूल मंत्र दिया है वो जैन कभी भी एक मक्की नहीं मार सकता है जीवों की हत्या नहीं कर सकता है और इतना बड़ा बैन लगा के जो आ, ये महा महानगर पालिका और सरकार ने जो किया है वो कार्य घोर निंदनीय मैं उसकी घोर निंदा करता हूँ क्योंकि जीव दया ये तो हमारा सबसे बड़ा मूल मंत्र है और इसी की आपको अगर लगता है कि ये ऐसी बात है तो 80 साल हो गए 100 साल हो गए यहाँ पे इतना कबूतर खाना को दाना डाल रहे थे लेकिन अभी क्यों हुआ और मुझे नहीं लगता है कि जो कारण दिया है कि इससे कबूतर में बीमारी फैलती है वो फैलती है मैं खुद कम से कम पाँच पांच चीजें कबूतर खाना चलाता हूँ यहाँ पे भी है भाईंदर में हमारा हॉस्पिटल है दादर में भी है और भी बहुत जगह है लेकिन आज दिन तक कभी ऐसा है नहीं है पहली बार ऐसा किया हुआ मुझे समझ से बात है क्योंकि एक पेड़ ऐसा लगाया जाए जिसकी चाहे पड़ोसी के घर तक जाए यदि वो रहे भूखा तो हमसे भी न खाया जाए इन्हीं भावना को चरितार्थ करते हुए हम के क्योंकि के क्योंकि स्वयं जीना कोई जीना नहीं होता है और वह दिल की किया है जिसमें दर्द का कोई कोना नहीं होता है हमें तो हमारे माँ बाप ने सिखाया भगवान महावीर ने कहा है जियो खुद और जीने तो सबको स्वयं के वाते जीना कोई जीना नहीं होता है अपने लिए तो सब जीते हैं लेकिन इनके लिए इन बेजुबान पशुओं के लिए इन बेजुबान पक्षियों के लिए कौन है पता ही नहीं आजकल और इस तरह से ये बहन लगाना बहन लगाना मी घोर निंदा करता हूं क्योंकि इस तरह से होगा तो निश्चित आने वाले से में, में इनको जरूर सबक आपण आपल्याला अनेक जणांना माहिती असेल की जुन्या काळामध्ये पत्र व्यवहार करण्यासाठी कबुतरांचा वापर केला जातो तर मग आता काय त्या कबुतरांना या जगात राहण्याचं काय म्हणजे इथं राहण्याचा इथं अधिकार नाही का नाही आहे ना अधिकार कबूतर त्यांना जाणार कुठे ते बेजुबान आहे ना त्यांना कोण बघणार आपणच काहीतरी घालणार तेव्हा ते जिवंत राहणार नाही तर त्यांचं असंच होणार नको ते पण काय फायदा त्या सांगा ना करून फायदा काय त्या लोकांना काय मिळालं एका एक दोन तीन माणसांनी सांगितलं म्हणून ते सगळं बंद केलं चुकीच आहे ना ते पक्षी आहेत ते त्यांना कोण कोण हे करणार त्यांना बी काहीतरी मिळत व्यवस्था मिळ केली पाहिजे ना तुम्ही बिना व्यवस्था करून ते बंद केलं आणि ते भरायला लागले तर पूजा त्याचा हे कोण आहे जबाबदार कोण आहे पशु प्राण्यांनाही या जगामध्ये राहण्याचा अधिकार आहे असे मत या ठिकाणी व्यक्त करतात कॅमेरामॅन दीपक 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 राघवसह मी प्रकाश पाटील स्टोरी डॉट कॉम मुंबई